अगर आपको पुरानी खांसी है तो उसके लिए मुलेठी का एक छोटा टुकड़ा, 2 काली मिर्च, मिश्री का एक छोटा टुकड़ा, इन तीनों को मुंह में रखकर दिन में 2 से 3 बार खाली पेट या खाना खाने के बाद चूसें। इससे पुरानी खांसी, गले की खराश या फिर गला बैठना, इन सब में बहुत आराम मिलता है। थैंक यू।